हेलो फ्रेंड्स, मैं जयवीर शाह। आपका स्वागत है मैक लर्न टू अर्न की ये आईसी इंजन की एमसीक्यू सीरीज़ में। आज हम 5 एमसीक्यू सोल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है, द रेशियो ऑफ द वॉल्यूम ऑफ चार्ज एडमिटेड एट नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर, एनटीपी यानी नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर, टू द स्वैप्ड वॉल्यूम ऑफ द पिस्टन इज कॉल्ड। इसमें से क्या बोला जाता है? मैकेनिकल एफिशिएंसी, ओवरऑल एफिशिएंसी, वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी या रिलेटिव एफिशिएंसी। देखो यहाँ पर दो टर्म जानने बहुत इंपॉर्टेंट है। वन इज स्वैप्ड वॉल्यूम, ये स्वैप्ड वॉल्यूम क्या है, एंड अनदर वन इज वॉल्यूम ऑफ चार्ज एडमिटेड। ये वॉल्यूम ऑफ चार्ज एडमिटेड क्या है? वॉल्यूम ऑफ चार्ज एडमिटेड यानी अगर आप पेट्रोल इंजन की बात कर रहे हैं तो एयर और फ्यूल का मिक्सचर, उसको चार्ज बोला जाता है। तो स्वैप्ड वॉल्यूम क्या है? चलो इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने जो इमेज है, यहाँ पर एक टॉप डेड सेंटर है और एक है बॉटम डेड सेंटर। ये तो सभी को पता होगा, मगर ज़्यादातर लोग गलती कहाँ पर करते हैं, ये क्लियरेंस वॉल्यूम को भूल जाते हैं। टॉप डेड सेंटर से जो ऊपर वॉल्यूम होता है ना, वो वॉल्यूम होता है क्लियरेंस वॉल्यूम। और टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर के बीच में पिस्टन क्या करता है? स्ट्रोक लगाता है। ऊपर से नीचे या नीचे से मूवमेंट करता है, नीचे से ऊपर मूवमेंट करता है। तो जहाँ तक पिस्टन मूवमेंट कर रहा है ना, उतने ही वॉल्यूम को हम स्वैप्ड वॉल्यूम बोलते हैं। तो स्वैप्ड वॉल्यूम तो क्लियर हो गया कि स्वैप्ड वॉल्यूम यानी पिस्टन जहाँ पर मूवमेंट कर रहा है उतना वॉल्यूम, और उतने ही वॉल्यूम में हम चार्ज को अंदर ला सकते हैं। उससे ज़्यादा वॉल्यूम में चार्ज को अंदर नहीं ला सकते हैं। तो ये तो बात तय हो गई कि हम चार्ज ला सकते हैं। तो कितने में ला सकते हैं? बस इतने एरिया में ला सकते हैं, उससे ज़्यादा एरिया में नहीं ला सकते हैं। तो एक्चुअल चार्ज एडमिटेड यहाँ से आएगा, इनलेट के थ्रू आएगा एक्चुअल चार्ज इन एडमिटेड, और डिवाइडेड बाय स्वेप्ट वॉल्यूम। यानी कहना क्या चाहते हैं वो, कि जगह है 10 बंदों की बैठने की, ये जगह है 10 बंदों के बैठने की, और उसमें कितने बंदे बैठ रहे हैं। तो वॉल्यूम की बात चल रही है, इसलिए ये क्या आएगा आंसर? वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट में लिखिए, मैं और डिटेल में बताऊंगा, बट क्वेश्चन राइज कीजिएगा। इसका आंसर आएगा वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी, कि चार्ज अंदर आ सकता था कितना? स्वेप्ट वॉल्यूम के जितना, मगर आया है कितना? जितना एक्चुअल चार्ज एडमिट हुआ है उतना। इसलिए इसको बोलेंगे वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी। इसका आंसर होगा वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी। एक एमसीक्यू हो गया। दूसरा एमसीक्यू, द एग्जॉस्ट वाल्व इन 4 स्ट्रोक साइकिल पेट्रोल इंजन। एग्जॉस्ट वाल्व की बात चल रही है 4 स्ट्रोक साइकिल पेट्रोल इंजन में। ए ऑप्शन है, ओपन्स 50 डिग्री बिफोर बॉटम डेड सेंटर एंड क्लोजेस एट 15 डिग्री आफ्टर टॉप डेड सेंटर। बी, opens at bottom dead center and close at top dead center. C, opens at 50 degree after bottom dead center and close at 15 degree before top dead center. And D, may open and close anywhere. तो हमें यहाँ से क्या पता चल रहा है कि ये क्वेश्चन जो है ना, वो है वेरिएबल वाल्व टाइमिंग डायग्राम में। अगर आप अभी इंजीनियरिंग थर्मोडायनामिक्स पढ़ते तो आपके पास सिर्फ आइडियल डायग्राम ही रहता, बट अभी आप पढ़ रहे हैं आईसी इंजन, तो आपको पता है कि वेरिएबल वाल्व टाइमिंग डायग्राम कैसे वर्क करता है। और ये पर्टिकुलर क्वेश्चन जो है वो रिलेट कर रहा है वेरिएबल वाल्व टाइमिंग डायग्राम को। तो चलो देखते हैं वेरिएबल वाल्व टाइमिंग डायग्राम। तो फ्रेंड्स, आपके सामने एक वेरिएबल वाल्व टाइमिंग डायग्राम 4 स्ट्रोक डीजल इंजन के लिए। कोई बात नहीं, हम अभी पढ़ते हैं पेट्रोल इंजन के लिए। ये डीजल इंजन के लिए, मगर उससे कुछ हमें लेना देना नहीं है, क्योंकि हमारा एग्जॉस्ट वाल्व की ओपनिंग एंड क्लोजिंग, उसके जो बहुत मेन पॉइंट है वो यहाँ पर है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि सबसे पहले स्ट्रोक कौन सा होता है? सक्शन। सक्शन में क्या होता है? इनटेक वाल्व ओपन होता है। इनटेक वाल्व कहाँ पर ओपन हो रहा है? टीडीसी से पहले। देखो यहाँ पर ओपन हो रहा है। और वो क्लोज कहाँ पर होता है? बीडीसी के बाद,
ताकि पूरा का पूरा चार्ज अंदर आ सके। और वैसे ही एग्जॉस्ट स्ट्रोक में एग्जॉस्ट वाल्व कहाँ पर ओपन होता है? बीडीसी से पहले, बिफोर बीडीसी। और क्लोज कहाँ पर होता है? आफ्टर टीडीसी। यहां कहीं पर क्लोज होगा, एग्जॉस्ट वाल्व क्लोज होगा यहां पर आफ्टर टीडीसी। तो हमारा जो आंसर आएगा वो इस तरीके से आएगा कि एग्जॉस्ट वाल्व कहां पर ओपन होता है और कहां पर क्लोज होता है। तो आंसर होगा बिफोर बीडीसी एंड आफ्टर टीडीसी। देखते हैं कि ऐसा कोई ऑप्शन है अवेलेबल हमारे पास या नहीं है। फिर से याद कर लेते हैं, बिफोर बीडीसी ओपन होना और आफ्टर टीडीसी क्लोज होना। ओपन एट 50 डिग्री बिफोर, यहां पर लिखा हुआ है बिफोर बॉटम डेड सेंटर, एंड क्लोजेज 15 डिग्री आफ्टर टॉप डेड सेंटर। तो हमारा आंसर तो यहां पर ही आ गया। आंसर ए इज द करेक्ट आंसर। याद रखिएगा, वेरिएबल वाल्व टाइमिंग डायग्राम चाहे किसी का भी हो, डीजल का हो या पेट्रोल का हो, उसमें जो इनलेट वाल्व है वो कहां पर ओपन होंगे? इनलेट वाल्व टॉप डेड सेंटर से पहले ओपन होगा और क्लोज कहां पर होगा? बॉटम डेड सेंटर के बाद। वहीं पर ही जो एग्जॉस्ट वाल्व है वो बॉटम डेड सेंटर से पहले ओपन होगा और क्लोज कहां पर होगा? आफ्टर टॉप डेड सेंटर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। द ब्रेक पावर ऑफ द डीजल इंजन कीपिंग अदर पैरामीटर कांस्टेंट कैन बी इंक्रीज्ड बाय। कैसे इंक्रीज कर सकते हैं ब्रेक पावर को? ऑप्शन है ए, डिक्रीजिंग द डेंसिटी ऑफ इनटेक एयर, इंक्रीजिंग द टेम्परेचर ऑफ द इनटेक एयर, इंक्रीजिंग द प्रेशर ऑफ द इनटेक एयर एंड डिक्रीजिंग द प्रेशर ऑफ द इनटेक एयर। तो ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है ये है सुपरचार्जर या आप बोल सकते हैं टर्बो चार्जर के कॉन्सेप्ट में। तो हम देखते हैं कि सुपरचार्जर क्या है, टर्बो चार्जर क्या है। फ्रेंड्स, आपके सामने इमेज आ चुकी है। यहाँ पर एक इंजन है, ये रहा इंजन, और इंजन एक कंप्रेसर को चला रहा है। ये रोटेशन की जो लाइन दिखाई दी है वो चला रहा है। तो कंप्रेसर क्या करेगा? एयर को अंदर कंप्रेस करके भेजेगा। यहाँ से कंप्रेस करके किस में भेजेगा? वापस इंजन में भेजेगा। तो क्या होगा? इससे एयर कंप्रेस होगी, यानी एयर की डेंसिटी बढ़ेगी, यानी कि ज़्यादा एयर इंजन के अंदर आ सकेगी। जितनी आ रही थी उससे ज़्यादा एयर आ सकेगी, क्योंकि प्रेशराइज एयर है। तो अगर ज़्यादा एयर आ गई तो हम ज़्यादा फ्यूल डाल सकते हैं, और ज़्यादा फ्यूल डाल सकते हैं तो हम ज़्यादा पावर प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो ये रहा कॉन्सेप्ट सुपरचार्जर का। तो आंसर तो बहुत सिंपल है कि बाय इंक्रीजिंग द प्रेशर ऑफ द एयर वी आर एबल टू इंक्रीज द ब्रेक पावर ऑफ द इंजन। बट इसके साथ साथ में हम टर्बो चार्जर भी देखते हैं कि सुपर चार्जर और टर्बो चार्जर में क्या डिफरेंस है। सुपर चार्जर में आपने देखा कि इंजन चला रहा है कंप्रेसर को, वही यहां पर टर्बो चार्जर के अंदर इंजन नहीं चला रहा है टरबाइन को। ये है टरबाइन, टरबाइन चल रहा है जो इंजन में से एग्जॉस्ट गैसेस जो बाहर निकलते हैं उससे, और टरबाइन चला रहा है कंप्रेसर को, और वापस कंप्रेस होने वाली एयर वो भेजी जा रही है इंजन को। तो दोनों केस में यही हो रहा है कि कंप्रेस होने वाली एयर भेजी जा रही है इंजन को, और वह इंजन ज़्यादा एयर लेके ज़्यादा फ्यूल को कंबशन कर सकता है, क्योंकि कंबशन के लिए सबसे प्री मोस्ट थिंग है एयर की रिक्वायरमेंट, और एयर की रिक्वायरमेंट यहाँ पर सेटिस्फाइड हो जाती है। ज़्यादा एयर आएगी, जितनी चाहिए उससे ज़्यादा एयर आएगी, तो इससे एयर की रिक्वायरमेंट सेटिस्फाइड हो जाती है। तो आंसर तो हमारा बहुत सिंपल है, और हमने टर्बो चार्जर और सुपर चार्जर भी देख लिया। तो क्या होगा हमारा आंसर कि ब्रेक पावर को कैसे बढ़ा सकते हैं? बाय कीपिंग ऑल अदर पैरामीटर कांस्टेंट। ऑल अदर पैरामीटर से इनका क्या मतलब है कि ब्रेक पावर का जनरल इक्वेशन होता है 2 पाई NT डिवाइडेड बाय 60,000। तो यहाँ पर 2 पाई वो तो कांस्टेंट है, 60,000 ही बी कांस्टेंट है, एन या टी को भी चेंज नहीं करना है। तो कैसे बढ़ा सकते हैं? बाय इंक्रीजिंग द प्रेशर ऑफ द इनटेक एयर।
और वो कैसे करेंगे? कंप्रेसर लगाकर। और कंप्रेसर लगा तो दो थियरी आएगी सामने, सुपरचार्जर और टर्बोचार्जर की। नेक्स्ट क्वेश्चन इज in diesel engine, the fuel is injected in the form of very fine spray into the engine cylinder, which gets ignited due to high temperature of the compressed air. डीजल इंजन के अंदर फ्यूल को फाइन स्प्रे में भेजा जाता है। किसके द्वारा? इंजेक्टर के द्वारा। इनटू द इंजन सिलेंडर विच गेट्स इग्नाइटेड ड्यू टू हाई टेम्परेचर ऑफ द कंप्रेस्ड एयर। सही बात है, क्योंकि डीजल इंजन के अंदर इनलेट में क्या आता है? एयर। उसको कंप्रेस किया जाता है पिस्टन से और उसके अंदर इंजेक्ट क्या किया जाता है? वेरी फाइन पार्टिकल ऑफ द फ्यूल। तो ये बात तो सही है, यानी एग्री। यहाँ पर कोई एक्सप्लेनेशन जैसा बनता नहीं है, बहुत ही सीधी सादी बात लिखी गई है। नेक्स्ट एमसीक्यू, प्री इग्निशन इज कोज्ड बाय द स्पॉन्टेनियस कंबशन ऑफ द मिक्सचर। प्री इग्निशन की बात चल रही है, ये एक टर्म आ गया जो बहुत कंफ्यूज करेगा। प्री इग्निशन इज कोज्ड बाय द स्पॉन्टेनियस, यानी हर वक्त चलने वाला कंटिन्यूअस प्रोसेस। स्पॉन्टेनियस कंबशन ऑफ द मिक्सचर बिफोर द एंड ऑफ द कंप्रेशन स्ट्रोक। एकदम जल्दी से होने वाला कंबशन बिफोर द एंड ऑफ द कंप्रेशन स्ट्रोक इज ड्यू टू, प्री इग्निशन हो रहा है, स्पॉन्टेनियस कंबशन ऑफ द मिक्सचर बिफोर द एंड ऑफ द कंप्रेशन स्ट्रोक। कंप्रेशन स्ट्रोक यानी पिस्टन जब कंप्रेस कर रहा है उसमें प्री इग्निशन हो जा रहा है। एंड इट इज ड्यू टू, क्यों हो रहा है प्री इग्निशन? सिलेंडर वॉल बीइंग टू हॉट, ओवरहीटेड स्पार्क प्लग पॉइंट, रेड हॉट कार्बन डिपॉजिट ऑन द सिलेंडर वॉल। इसमें से क्या कारण है? सिलेंडर वॉल बहुत ज़्यादा गर्म है, ओवरहीटेड स्पार्क प्लग पॉइंट है, या रेड हॉट कार्बन डिपॉजिट ऑन द सिलेंडर वॉल है। तो इसके बारे में थोड़ा सा हम देखते हैं। एक्चुअली ये तीनों चीज़ डोमिनेट करती है। सिलेंडर वॉल की टेम्परेचर हाई होना, ओवरहीटेड स्पार्क प्लग पॉइंट होना और रेड हॉट कार्बन डिपॉजिट ऑन दी सिलेंडर वॉल होना। इससे होता क्या है कि स्पार्क प्रोड्यूस होने से पहले, स्पार्क अभी तक प्रोड्यूस नहीं हुआ है, स्पार्क प्रोड्यूस होने से पहले सिलेंडर की वॉल बहुत गर्म है, स्पार्क प्लग बहुत गर्म है और कार्बन डिपॉजिट भी है सिलेंडर वॉल के ऊपर, तो अपने आप वो इग्नाइट हो जाते हैं। स्पार्क जनरली क्या होता है कि स्पार्क प्रोड्यूस हुआ उसके बाद इग्निशन होगा, बट यहाँ पर ये तीनों चीज़ इतनी गर्म है कि स्पार्क से पहले इग्निशन हो जाता है, स्पार्क तो प्रोड्यूस भी नहीं हुआ। इसको हम बोलते हैं प्री इग्निशन, और इसमें ये सारी चीज़ें डोमिनेट करती है। तो इसका आंसर तो आएगा डी। मगर इसको समझते हैं थोड़ा ग्राफिकली कि किस तरीके से ये वर्क कर रहा है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट का एक डाउट रहता है कि सर प्री इग्निशन और नॉकिंग में कुछ डिफरेंस है या नहीं है, तो वो भी क्लियर कर लेते हैं। ये डाउट मारू मोहित ने भी पूछा था, तो उसके डाउट को क्लियर करते हुए प्री इग्निशन क्या है और नॉकिंग क्या है पहले ये समझते हैं। प्री इग्निशन यानी स्पार्क प्रोड्यूस नहीं हुआ है फिर भी इग्निशन स्टार्ट हो चुका है। स्पार्क प्रोड्यूस नहीं हुआ है फिर भी इग्निशन स्टार्ट हो चुका है। क्यों होता है? क्योंकि सिलेंडर वॉल हॉट है, स्पार्क का एंड हॉट है और पिस्टन की जो अपर सरफेस है वो भी हॉट है। बार बार इंजन जब रन करते हैं तो ये सारी चीज़ें हॉट हो जाती है, इसीलिए हम कूलिंग जैकेट वाटर लगाते हैं इसके ऊपर बार बार इसको ठंडा करने के लिए, वरना ये प्री इग्निशन की प्रॉब्लम होगी। इसीलिए कूलिंग जैकेट वाटर लगाया जाता है, याद रखिएगा। और तो यहाँ पर ये तीनों चीज़ें हॉट है, यानी स्पार्क प्रोड्यूस ना भी हो तब भी यहाँ पर इग्निशन स्टार्ट हो जाएगा, इसको प्री इग्निशन बोलेंगे। तो नोकिंग किसको बोलेंगे? नोकिंग भी ऐसा ही कुछ था कि वहाँ पर भी अपने आप ही टेम्परेचर अटेंड कर लेता था। देखते हैं कैसे। नोकिंग फिनोमिना में स्पार्क प्रोड्यूस होती है, फ्लेम भी प्रोड्यूस होती है। ये फ्लेम है, फ्लेम भी प्रोड्यूस होती है। फ्लेम आगे बढ़ने ही वाली है कि क्या होता है, यहाँ पर जो एनवायरनमेंट क्रिएट होता है
उससे फ्लेम प्रोपोगेट होने के बाद इसमें भी डोमिनेंट इफेक्ट करता है टेम्परेचर ऑफ द पिस्टन हेड, सिलेंडर वॉल का गर्म होना, और सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर अटेंड कर लेता है क्या, फ्यूल पार्टिकल। मगर दोनों केस में फर्क क्या है, एक होता है स्पार्क जब प्रोड्यूस नहीं हुआ है तब अगर इग्नाइट हो गया तो उसको प्री इग्निशन बोलेंगे, एक जब होता है कि स्पार्क प्रोड्यूस हो गया और बाद में अगर सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर अटेंड कर लेता है फ्लेम के पहुंचने से पहले, फ्लेम के पहुंचने से पहले, तो उसको बोलेंगे नोकिंग। तो आई होप कि आपके दिमाग में नोकिंग और प्री इग्निशन ये दोनों के कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुके हैं। आते हैं हमारे एमसीक्यू के क्वेश्चन पे। क्या यहां पर पूछा था कि प्री इग्निशन इज कोज्ड बाय द स्पॉन्टेनियस कंबशन ऑफ द मिक्सचर बिफोर द एंड ऑफ द कंप्रेशन स्ट्रोक एंड इट इज ड्यू टू सिलेंडर की वॉल गर्म होना, स्पार्क प्लग का एंड भी गर्म होना, ओवर हीटेड होना, और रेड हॉट कार्बन डिपॉजिट ऑन द सिलेंडर वॉल होना। ये तीनों चीज़ें डोमिनेंट इफेक्ट करती है। अगर ये तीनों चीज़ होगी तो प्री इग्निशन अकर होंगे ही। थैंक यू वेरी मच। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।